इस बिल्ली को मछलियों को देखना इतना पसंद था मानो वो खुद मछली बनकर पानी के नीचे रहना चाहती हो। और जब उसके ओनर ने ये देखा तो उसने उसे एक अनोखा गिफ्ट देने का फैसला किया। सबसे पहले लड़की ने बिल्ली की साइज को नापा, फिर एक कांच बनाने वाली दुकान को ढूंढा। वहाँ उसे सही कांच का टुकड़ा भी मिला जिस पर कारीगर ने आने जाने के लिए रास्ता भी बना दिया। जब सारे टुकड़ों को एक साथ जोड़ा गया तो उनका ये स्पेशल एक्वेरियम लगभग तैयार ही था। एक्वेरियम में पानी भरते ही बिल्ली खुशी से अंदर कूद पड़ी और खेलने में ऐसी खो गई जैसे कि अब वही उसकी